का एक बार फिर से दावते किचन में स्वागत है। आज हम बनाएंगे तिल की गज्जक। इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। तिल की गज्जक बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे तिल। इसको हल्का हल्का भूनेंगे। तिल को हल्का ब्राउन होने तक धीमी आंच पर ही भूनेंगे। तिल ब्राउन हो चुके हैं, इसको उतार कर फिर हम गुड़ और चीनी को पिघलाएंगे। गुड़ और चीनी को पिघलाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे 1 चम्मच घी। उसके बाद डालेंगे 1 कटोरी पानी, 1 कटोरी चीनी, 1 कटोरी गुड़। इसको चलाते रहेंगे और इसको पकाएंगे। गुड़ चीनी पिघल चुका है, इसको अच्छी तरह से पका लेंगे गाढ़ा होने तक। गुड़ लगभग पक चुका है, इसमें थोड़ा सा 1 चुटकी में बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, जिससे करारापन आ जाए। ये मिश्रण तैयार हो चुका है। अब इसको हम पानी में करके चेक करेंगे। अभी ठंडा होने पर करारा हो जाएगा तो हमारा मिश्रण तैयार हो चुका है। ये देखो गुड़ पक चुका है और क्रंचीपन आ गया है। अब हम इसमें तिल डाल लेंगे और फटाफट चलाएंगे और ठंडा होने से पहले इसमें हम निकाल लेंगे। अच्छी तरह से मिलाकर निकाल लेंगे। पन्नी पर हमने घी लगा लिया है, इसको पन्नी पर निकालेंगे शेप देने के लिए। इसको इस प्रकार से शेप दें, दबाना अच्छी से दबाएं। इस प्रकार हम इसको बेलन से शेप दे लेंगे। जिस प्रकार आप देना चाहें उसी प्रकार से दे सकते हैं। तो इसको गरम गरम में ही काटेंगे। इसमें मैं थोड़ी सी तिल बुरक रही हूँ, आप चाहें बुरके ना बुरके, और इसको अच्छी तरह से तिल बुरक कर बेल लेंगे। ठंडा होने से पहले ही हम इसको काट लेंगे, जैसे ठंडा होने के बाद फिर कटेगा नहीं। और जिस शेप में काटना चाहें आप काट सकते हैं। इसको 10 मिनट के लिए ठंडा करने के लिए रख देते हैं, फिर ये खाने के लिए तैयार है। तिल की गज्जक ठंडी हो गई है, अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे। देखो कितनी क्रंची बनी है। देखो तिल की गज्जक खाने के लिए तैयार है। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें।